अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं भाई अजमल शाह तुम वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब भाई से दो पट्ठा लैके आए माशाल्लाह, बढ़िया कमाल दिया माशाल्लाह पट्ठा, मुंह चार चार दंद और 4.5 महीने के गबना, बहुत ही कमाल दिया जनाब भाई। मैं तसली ना चेक करें ना, छोटी जी गुजारिश है कि जिन्हें दोस्तों साढ़े चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अजमल टीवी सब्सक्राइब कर दो, नाल घंटी दबाओ ताकि साड़ी हर इस तरह की नई वीडियो बना सब तो पहले पहुंचे। मुंह चार दंद और ए प्लस क्वालिटी जिन्हों आखते हैं माशाल्लाह, ए प्लस क्वालिटी चार दंद माशाल्लाह, हाली वेस का तो माशाल्लाह बड़ा कमाल का करना है। 4.5 महीने की माशाल्लाह क्रास है, बहुत ही कमाल की माशाल्लाह चीज़ है, शौक वाला जानवर है माशाल्लाह, शौक वाला। बाकी ये कलर चेक करो, प्योर खट्टा मक्खी जीना जिन्ना, वाइट मक्खी जीना जिन्हों आखते हैं, सफेद मक्खी जीना, सब तो ज़्यादा डिमांड वाला माशाल्लाह कलर है जनाब। और हमारे के मुताबिक भी माशाल्लाह चंगा लंबा हमारा बना रही है, हकीकत चंगे दुध वाली बकरी बननी अल्लाह का हुक्म नाल, बहुत ही कमाल दी नकौड़ा जनाब। चेक करो बिल्कुल तोता फेस माशाल्लाह, पाठ जिन्हों आखते हैं तोता फेस माशाल्लाह, पाठे चौगी माशाल्लाह, मुंह पाट के तसलियां चेक करा देने हैं जी। चार दांत तसलियां चेक करो, बाकी अपनी चार दांत मेरा बिरा गारंटी उसी माशाल्लाह, चौगी पाठे माशाल्लाह। ये जी पहले नंबर से माशाल्लाह ये आ गई, बहुत ही कमाल की चीज़। दूसरे नंबर जनाब मोनी आ गई, दो में हिक्के गार दिया पट्ठे माशाल्लाह, ये भी 4 महीने की क्रास है जनाब, 4 महीने की मोनी जनाब, बड़ी कमाल की माशाल्लाह चीज़ है। ਇਹਦਾ भी कलर माशाल्लाह प्योर खट्टा मक्खी जी ना माशाल्लाह, बहुत ही कमाल का कलर है माशाल्लाह। चेक करो मेरा भाई, पहला सूआ जनाब सूंदियाँ पे माशाल्लाह। बाकी कलर हवाना चेक करो, ਇਹਦਾ भी बड़ा कमाल का, बिल्कुल चंगे हवाना माशाल्लाह बना रही है, 4 महीने के गारंटेड है माशाल्लाह। बाकी मुँह ये भी चौगी है तकरीबन, मुँह पट नकोड़ा झालर चंगी, कान भी चंगे माशाल्लाह, मुँह पट ये चेक करो माशाल्लाह। बाकी जेड़ा भाई लवना जनाब 52 हज़ार दे तुम पट्ठा ला के 52 हज़ार दे, प्यार मोहब्बत इंशाल्लाह हो जासी। नंबर स्क्रीन है, कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी है, रब्ता कर लो। अल्लाह हाफिज़।